ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے سلمان صاحب؟ ہیلو. جی جی ٹھیک ٹھاک. سلمان صاحب کیا حال؟ ٹھیک ہوں اللہ کا شکر. آپ کون بول رہے ہیں؟ آپ کو پتا میں کس نمبر سے کال کر رہا ہوں؟ جی جی. کس کے نمبر سے کال کر رہا ہوں؟ میرے بھائی کے نمبر سے. بھائی کدھر ہے آپ کا؟ رات کو اٹھا کے لے گئے تھے اس کو جی کوئی لوگ. ہاں کوئی اس کو رات کو اٹھا کے لے گیا تھا. اچھا آپ میری بات سنیں. اور اگر کوئی بھی ویسے دو نمبری یا کوئی اور اسمارٹ پلے کرنے کی کوشش کریں گے تو اپنے بھائی کے لیے پرابلم کریئٹ کریں. ٹھیک ہے؟ آپ مجھے تعارف کروا دیں آپ ہیں کون. میں بتاتا ہوں نا، پہلے میری سن لو نا. ٹھیک ہے. آپ ہیں کدھر؟ آپ آسٹریلیا میں؟ جی. آپ آسٹریلیا کے نیشنل ہیں؟ جی. آسٹریلین پاسپورٹ ہے نا آپ کے پاس؟ جی جی. تو مطلب یو شوڈ مائنڈ یور اون بزنس. آپ نے پاکستانی نیشنلٹی رکھنا مناسب نہیں سمجھا. آپ نے کہا آسٹریلین نیشنلٹی میں لے لوں. دین یو شوڈ ناٹ بی انڈلجنگ ان پاکستان افیئر. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک. آپ لوگ باہر جا کے بیٹھ گئے ہو اور سمجھتے ہو کہ آپ بہت بڑے فل کے ٹھیک دار ہو. اب مجھے یہ بتائیں یہ سٹیزن پورٹل جو ہے یہ کون چلاتا ہے؟ میں چلاتا ہوں. ہاں میں چلاتا ہوں. آپ چلاتے ہیں اور اس کے علاوہ کیا کیا چلاتے ہیں؟ کچھ نہیں بس. نہیں او پورٹل وہ کون چلاتا ہے؟ او پی ووٹر اور سی پاکستانی. میں چلاتا ہوں. یہ دونوں ٹویٹر اکاؤنٹ آپ چلاتے ہیں؟ جی ایک ہی ٹویٹر اکاؤنٹ ہے میرا جی. جو آپ جس کا مینشن کر رہے ہو ایک ہی ہے؟ نہیں دو الگ نہیں ہے. نہیں نہیں ایک ہی ہے. اچھا ایک ہی ہے. آپ یہ کریں گے کہ آپ اس اکاؤنٹ کا نا یوزر نیم اور پاس ورڈ مجھے بھیجیں گے اسی نمبر. اچھا جی. آئی ایم ویٹنگ. نہیں اس سے کیا ہوگا؟ اس سے کیا ہوگا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ بھیجیں گے؟ یہ تو نہیں بھیج رہا میں. سوری یہ نہیں ہو سکتا. نہ بھیجیں. آپ کا بھائی ہے ہمارے پاس. ذمہ دار آپ خود ہوں گے. ٹھیک ہے ٹھیک. چلیں اوکے. بول رہا ہوں. کیا ہے میرے جان؟ سلمان بھیا یار یہ بھائی مجھے لے کے آئے ہوئے یہاں پہ اور میرے لیے کافی مسئلہ ہوا ہوا ہے تو آپ کی مہربانی ہوگی جیسا یہ کہہ رہے ہیں آپ ویسا کریں. کیا کہہ رہے ہیں یہ؟ کیا کر رہے ہیں آپ؟ پاکستان کی گورنمنٹ کے خلاف سے بول رہے ہو نا اس پہ. وہ آپ پلیز نہ کریں ورنہ میرے لیے مسئلہ ہو جائے گا. آپ کہاں پر ہیں؟ کدھر لے کر آئے ہیں؟ مجھے تھوڑا سا اپنے بارے میں بتائیں. مجھے کچھ نہیں پتا. میری آنکھوں میں پٹی بندھی ہوئی ہے. اچھا آپ کو کوئی کھانا وانا کھایا ہے؟ کسی نے مارا تو نہیں آپ کو؟ کچھ کہا تو نہیں؟ جی کھانا کھایا. جی جی کھانا کھایا ہے. مارا تو نہیں ہے؟ نہیں. اچھا ٹھیک ہے. میں نہیں کرتا گورنمنٹ کے خلاف بات. اور بتائیں سر. اور بھی ڈیمانڈ آپ کی. ہیلو جی. ہیلو جی. ہیلو جی سلمان صاحب. جی سر آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی. اچھا میں پہلے میں نے آپ کو کہا تھا کہ مجھے آپ یوزر نیم پاس ورڈ میں وہ دینی چاہیے. جی ٹھیک ہے. ابھی اگلے ایک منٹ میں آپ نے جو ایک ٹویٹ کی بھی ہے نا کہ میرا بھائی ہوا ہوا ہے یہ ڈیلیٹ کریں اور اس کی جگہ ایک ٹویٹ کریں کہ میرا بھائی جو ہے وہ بالکل خیریت سے ہے. مس انڈرسٹینڈنگ. نہیں نہیں آپ گھر آ جائے گا تو میں ٹویٹ کر دوں گا. پہلے نہیں کروں گا. آپ اچھا چلیں اس کو ڈیلیٹ کر دیں. نہیں کروں گا یار. یہ تو مطلب تم سمجھ رہے ہو کہ تمہارا بھائی کتنے مسئلے میں ہے یار. میری جان میں نے بتا دی ہے نا میں نے نہیں کرنی نہیں کرنی. بس بات ختم ہو گئی. بھائی میرا خیریت سے گھر پہنچے گا تو اس کے بعد کوئی بات ہوگی. تڑی نہیں لگانی ٹھیک ہے. تڑی کی بات بھائی کو نہیں سمجھ آتی. پیار کی بات سمجھ آتی ہے مجھے ٹھیک ہے. تو آپ پیار سے میرے بھائی کو گھر چھوڑ دیں تو میں اس کے بعد آپ کی بات مانوں گا ٹھیک ہے. ابھی میں بھی تم سنو. ٹھہر جاؤ میں ٹھیک. میری جان آپ کو پتا نا یہاں پہ لاز اینڈ ٹرانس نیشنل ریپریشن کر رہے ہیں.
पाकिस्तानी के खिलाफ कहता ना आपको, आप एक ऑस्ट्रेलियन सिटीजन के भाई को टॉर्चर कर रहे हो, आपको इस बात का पता है ना? आवाज आई है? हाँ जी आ गई है। अच्छा अभी बोलो क्या कह रहे? नहीं आप भाई को घर बकवास कर रहे हो, भाई को घर छोड़ेंगे तो उसके बाद बात होगी। नहीं पहले क्या कह रहे थे तुम? मैंने कहा था प्यार से बात समझता हूँ, गुस्से से नहीं समझता, भाई को घर छोड़ोगे तो उसके बाद करेंगे बात। नहीं पहले वो तुमने क्या बात की है ऑस्ट्रेलियन नेशनल वाली? मैंने कहा था ये आप जो कर रहे हैं ट्रांस नेशनल रिप्रेशन है, इसके अगेंस्ट इंटरनेशनल रूल्स होते हैं, ठीक है? जो आप ये काम कर रहे हैं, तेरे रूल ऐसी की तैसी, तेरे रूल्स की ऐसी की तैसी, ठीक है? चले अगर आप, मैं सिर्फ तुम्हारे भाई को लाया हूँ ना, मैं अगली बार तेरी पूरी फैमिली को उठा के लेके आऊंगा। अच्छा आप ठीक है, आप एक काम करें ना, समझ रहे हो ठीक है, आप भाई को भेज दें, मैं ट्वीट उसके बाद आपकी बात मानूंगा, पहले भाई को प्लीज खरी से घर पहुंचाएं, बस डील हो गई बात। तो भाई नहीं सुन लो, सिर्फ दो चीजों पे चलते हैं, चलो एक आप अभी ट्वीट डिलीट करो, ठीक है, इन नेक्स्ट 1 आवर बल्कि 30 मिनट्स ये आपका भाई आपके घर पे होगा, ठीक है? अच्छा। और अगर ना हुआ फिर? ठीक हो गया। और ना हुआ फिर तो दोबारा ट्वीट कर लें, ट्वीट करने में कितनी देर लगती है? अच्छा चले ठीक है, ठीक ठीक है ठीक। और सेकेंडली ये जो आप बिल्कुल इस सिटीजन पोर्टल पे बड़े एक्टिव हो ना, फॉर नेक्स्ट 1 मंथ यहाँ पे कोई ट्वीट शीट नहीं होगी। अच्छा सोचा जा सकता है इसके बाद? ठीक नहीं सोचा नहीं, ये तो इस पे आप मुझे बात कर लो, मतलब हम इस पे कोई तय कर लेते हैं आपको इस। अच्छा आप एक बात, किस तरह की ट्वीट नहीं होती? ट्वीट तो मैं वैसे ही बहुत कम करता हूँ, आप मुझे बता दें क्या ट्वीट नहीं होती? नहीं ये जो आप धांधली पे और ये सब कुछ कर रहे हैं ना, इस पे आप बिल्कुल साइलेंट हो। क्यों, एक महीने बाद फिर कर लूंगा, फॉर नेक्स्ट 1 मंथ आप नहीं करेंगे, ठीक है? उसके बाद भी फिर आप नॉर्मल जो भी है उसको कोई शेयर करें, लेकिन जिस तरह आप कर रहे हैं ना वो ना करें, 1 महीने आप बिल्कुल भी नहीं करें, उसके बाद जो आपने करना कर लेंगे। अच्छा इसमें डिस्काउंट दे दें जरा, कोई 10 दिन का कर ले। नहीं 1 मंथ। अच्छा 1 महीने तो क्या नहीं जाएंगे? अच्छा 1 महीने बाद क्या होगा? 1 महीने बाद क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, आप फिलहाल 1 महीना आप करें ना, उसके बाद मैं आपके साथ ड्रैग भी रास्ते में आ जाऊंगा, देन वी विल डिसाइड कि क्या हम कर सकते हैं। आप करें, मैं ये नहीं कह रहा कि आप ना करें, आप करें, लेकिन अब मुझे ये बताएं इसमें और कौन कौन आपके साथ है? कोई भी नहीं, यही आप अपना प्रोजेक्ट है जी। हाँ मतलब ट्वीट तुम कर सकते हो, लेकिन मतलब कोई ऐसी ट्वीट जो डायरेक्ट अगर अटैक होगा ना कंसिडर, तो किस पे अटैक कौन यार, किसी भी चीज पे, मतलब आप यू शेयर थिंग्स रिलेटेड टू इमरान खान के, आप कहते हैं कि वो इलीगल कस्टडी में है, आप शेयर करते रहे ना ये जी, हाउ इट इज इलीगल, अदालत ने एक सजा दी हुई है। चले कोई इसमें, तो इसमें मेरा भाई को क्या चक्कर, आप जवाब दे दें भाई, देखें अगर मैंने ट्वीट किया इलीगल आप उसका जवाब दे दें, इलीगल नहीं, बात खत्म, इसमें मसले में क्या बात है? नहीं नहीं ये इस तरह की जबान आप समझते नहीं, आप समझ रहे हैं कि आप बाहर बैठे हैं तो आपको कुछ कहा नहीं जा सकता, बहुत कुछ जा सकते, ठीक है? आप जरूर कह सकते, रीजनेबल बात कर रहा हूँ ना मैं आपसे, मैंने आपसे कहा था मैं थोड़ी ना लगा आराम से बात करें, मैं आपसे आपके आराम से बात करूंगा, आप मुझे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दो जी। सुने यार एक्सप्लेन ये है कि मतलब थिंग्स कॉज इंस्टेबिलिटी, ठीक है, हमारा मुल्क इंस्टेबिलिटी की वजह से ऑलरेडी बहुत नुकसान बर्दाश्त कर रहा है, ठीक है, वी डोंट वॉन्ट इंस्टेबिलिटी इन दिस कंट्री, और स्टेबिलिटी के लिए जरूरी है कि हर एंड पे जो है ना लोग चुप रहे। अच्छा लोग वो ऐसी बात ना करें जो कि इंस्टेबिलिटी कॉज करती है, आप लोग तो बिल्कुल भी ना करो यार, आप लोग तो फॉरन नेशनलिटी ले चुके हो, आप उधर कंसर्न रखो, हमारे मुल्क को छोड़ दो, हमारे ऊपर अभी विल हैंडल इट, आपका भाई बात करे मुझे एतराज नहीं, ठीक है, क्योंकि वो यहीं पे रहता है, हमारे साथ ही रहता है, हमारी प्रॉब्लम शेयर करता है, आप लोग मतलब उधर की नेशनैलिटी ले चुके हैं, वो हाउ You have no right to be honest, ठीक है, ये मेरा एक पर्सनल व्यू है, यू मे डिसएग्री विद इट, ठीक है, तो फिलहाल यू डिलीट इट, इन नेक्स्ट 30 मिनट्स योर ब्रदर विल बी एट योर होम, ठीक है।
अच्छा, मैं फिलहाल दो चीजों से आपसे एग्री कर रहा हूँ, दो चीजों से, ठीक है। पहली बात, मैं ट्वीट डिलीट करने लगा, ठीक है, ठीक है। और उसके बाद जब भाई मेरा घर आ जाएगा तो मैं आधे घंटे बाद डिलीट मैसेज कर दूंगा कि मेरा भाई घर आ गया, ठीक है। और नहीं नहीं, ये मैं नहीं नहीं, मैं ये नहीं कहूंगा, सबको पता है क्या है यार, एवरीवन नोज व्हाट हैज हैपेंड, ठीक है। आप अंडरस्टैंडिंग मेरे कहने, अच्छा चलो बस फिर आप ट्वीट ना करो, बस आप ट्वीट डिलीट कर दो, बाकी ट्वीट करने की फिर से गलती यार सारी दुनिया मेरे पीछे पड़ी है, तेरा भाई की तरह मैंने लोगों को बताना, तो मैं बस उनसे कह दूंगा मेरा भाई घर आगे, बात खत्म, बस इतनी सी कह दूंगा मेरा भाई नाउ सेफ, थैंक यू एवरीवन फॉर योर कंसर्न, बात खत्म, ठीक है ना, ठीक है, कहानी खत्म, ठीक है। और सेकंड ये वाला एक तो है, भाई घर आ जाएगा उसके बाद बात करेंगे, मैं सोचूंगा, लेट मी थिंक ओवर इट, लेट मी स्लीप ओवर इट, ठीक है, ठीक है। नहीं क्या क्या फिर क्या सोचेंगे यार, आपने मेरा भाई को एक दफा उठा लिया, आप भी तो दोबारा उठा सकते हैं ना, आपने कहा मेरे से इन टच रहेंगे, तो लेट मी स्लीप ओवर एंड थिंक अबाउट कि आप मेरे से जो काम कर रहे हो मैं कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता, बात खत्म। आप मेरे से अगर गुड फेथ में नेगोशिएट कर रहे हैं ना, आप मेरे से गुड फेथ में कह रहे हैं ना कि यार ट्वीट दोबारा कर दें, मैं भी आपसे कह रहा हूँ भाई आप मेरा घर का पता, आपको मेरे भाई का पता है, दोबारा ले जाना यार, यही कह रहे हो ना आप मुझे, दोबारा ले जाओगे तो ठीक है। महाराज इसके बाद फिलहाल जब तक हमारी बातचीत चलेगी, यू विल नॉट ट्वीट। नहीं नहीं यार, मैं इस तरह के ब्लैंकेट टर्म्स पे मेरी जान नहीं एग्री कर सकता, मेरी बात सुनो कि मैं तो मैं कहूँ कि मैं ट्वीट नहीं कर रहा, मैं ये नहीं कर रहा, मैं वो नहीं कर रहा, मैंने आपकी बात सुन ली है, लेट मी थिंक ओवर इट, लेट मी थिंक अबाउट इट, ठीक है, कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना, सही है ना, तो बस ठीक है, आप करें इसके ऊपर। नहीं ये चले, पांच दिन में कोई ट्वीट नहीं करूंगा, ठीक है, पांच दिन में कोई ट्वीट नहीं करूंगा, ठीक है। नहीं ट्वीट आप करें, मुझे सिर्फ कंसर्न ये है कि जो भी ट्वीट आप, एक तो इससे जो रिलेटेड है पीटीआई से रिलेटेड ट्वीट्स फिलहाल आप नहीं करेंगे यार। अच्छा सोचता हूँ मैं इसके बाद, ठीक है, पांच दिन चले, पांच दिन आप कोई ट्वीट नहीं करेंगे, ठीक है, और इस पे हम बात करेंगे जो पीटीआई रिलेटेड ट्वीट्स इससे रिलेटेड। चले आप मुझे दोबारा उसके बात कर देंगे, ठीक है, मैं आपसे इजाजत वाला कोई नहीं रखा, यू कैन कीप इन टच विद मी, दैट्स फाइन, नॉट अ प्रॉब्लम, मैं आपसे कोई इजाजत वाला वाली ऐसे कोई बात नहीं कर रहा, ठीक है। मैं अगर आप मेरी टाइम लाइन पे जाए तो यार मैं बाजू का छह छह महीने ट्वीट नहीं करता, आज छह छह महीने में ट्वीट नहीं करता अगर आप मेरी टाइम लाइन पे जाकर, ठीक है, सही है, मैं बहुत एक्टिव नहीं हूँ ट्विटर पे, ठीक है, और मैं कोई बहुत बड़ा एक्टिविस्ट भी नहीं हूँ, ठीक है। आप लोग अपनी हरकतें भी तो जरा सोचो ना, आप लोग क्या करते हो यार, क्यों इस तरह की बातें करते हो कि हम डॉक्टर नहीं देखने देंगे, हम ये नहीं जाने देंगे, हम किसी को नहीं मिलने देंगे, लोग पैनिक कर जाते हैं इस बात के ऊपर, आप मेरी बात समझ रहे हो, फिर जब लोग पैनिक करते हैं ना तो फिर लोग अजीब अजीब काम करते हैं। नहीं किस चीज खान साहब से दो हफ्ते कोई बंदा नहीं मिल सकता, उनकी आंखों का मसला है, उनकी तबीयत का मसला है, कोई नहीं मिलेगा, कोई मीडिया नहीं जाएगा, ये नहीं होगा, इससे ना पैनिक फैलता है, आप मेरी बात समझिए, आप लोगों ने पैनिक फैलाया, मैंने नहीं पैनिक फैलाया, जब आप इस तरह के इकदाम लेते हैं ना तो ओवरसीज पाकिस्तानी पैनिक कर जाते हैं, तो आप किस किस को, किस किस के भाव को उठाओगे, किस किस को रोकोगे यार, मेरी बात समझो ना आप, अब यू फॉलोइंग मी, यस आई एम फॉलोइंग यू, तो फिर कितने लोगों को आप समझाओगे यार, मैं चलो अगर नहीं करता पांच दिन ट्वीट, आपके ख्याल में कि 36 लोग जो और इस चीज से अपसेट है वो नहीं बोलेंगे, वो इंस्टेबिलिटी नहीं कॉज कर रही चीज, आप खुद बताओ पिछले 24 घंटे में कितना रोला मचा इस बात से, जब आप लोगों ने कहा कि हम दो घंटे नहीं खान साहब को मिलने देंगे, दो हफ्ते कितना रोला मचा इस चीज, आप खुद भी तो थोड़ा सोचो ना यार, ब्रूट फोर्स क्यों हर चीज में इस्तेमाल करते हो यार, हर चीज का जवाब ब्रूट फोर्स तो नहीं होता ना, आपने ब्रूट फोर्स यूज कर रहे हो ना दो साल से, क्या नतीजा निकला, डिस्कशन फॉर अ टॉपिक, मैं आपसे यही बता रहा हूँ, मैं आई बी रीजन, मैं रीजनेबल आदमी हूँ, ठीक है, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, या तो आप मुझसे कन्विंस हो जाए या मुझे कन्विंस कर लें, ठीक है, मुझे आपसे लड़ाई करने का कोई शौक नहीं, ठीक है, अगर आप मुझे कन्विंस कर लेंगे, मैं कन्विंस हो जाऊंगा तो मैं आई विल फॉलो वट आई अंडरस्टैंड, ठीक है, मेरी बात समझ रहे हैं, अभी आप ट्वीट डिलीट कर रहे हैं, नेक्स्ट 30 मिनट्स मैं आपके भाई को भेज रहा हूँ, आप, आपका इसमें ग्रामी हमजा आप मारखोर के लिए काम करते, मैं बस अभी फिलहाल आई कैन ओनली टेल यू दिस, अच्छा चले ठीक है हमजा, ओके मैं ट्वीट डिलीट कर रहा हूँ, आप मेरे बल्कि मैं अभी फोन पर ही डिलीट कर देता हूँ, बताएं, अच्छा इन नेक्स्ट 30 मिनट्स आपका भाई जो है वो घर पे होगा, ठीक है, या मतलब ऑन हिज वे होगा, ठीक है, ठीक है, हेलो, हाँ जी हाँ जी, और नेक्स्ट 5 डेज देयर विल बी नो ट्वीट फ्रॉम योर साइड,
और इस दौरान हम बातचीत करेंगे एंड वी विल ट्राई टू कन्विंस यू। ठीक है, मैं 5 दिन वाली बात के ऊपर सोचूंगा। ठीक है, ओके, आप मेरे से दोबारा बात कर लेना। मेरे भाई को फिलहाल घर खैरियत से पहुंचाए। ठीक है, मैं ट्वीट डिलीट कर रहा हूँ। ओके मेरा भाई, खुश रहे। ओके, अल्लाह। चलो।